अगली कॉलर हैं पंजाब से लता जी, स्वागत है आपका। नमस्कार मैडम जी। जी नमस्कार मैम। हाँ जी नमस्कार, नमस्कार वीर जी। स्वागत लता जी का। हाँ जी अभी जी मैं ये पूछना चाहती हूँ, आपको बताते हैं ना एक सूखी खांसी और सर्दी वाली खांसी। हाँ जी, सूखी खांसी में हम क्या लगे नुस्खा देने के, वो ही देना है उनाव वाला ही? ठीक है। हाँ देखिए, खांसी दो किस्म की होती है। अक्सर लोगों को एलर्जी और सर्दी वाली खांसी होती है, और किसी किसी को गर्म खांसी हो जाती है। तो उसमें यही नुस्खा दे सकते हैं, लेकिन इसमें 1 ग्राम गौंद मोरिंगा मिला कर दें। 1 ग्राम गौंद मोरिंगा मिला कर दें। गौंद मोरिंगा 1 ग्राम काफ़ी होता है। तो अगर 2-4 खुराक देंगे तो पता भी चल जाएगा ये सूखी है, गिलकी सी सूरत काबू ना आए तो समझ लीजिए कि ये सूखी खांसी है और गर्मी की वजह से है। तो उससे गर्मी कम होकर आदमी की खांसी ठीक हो जाती है। अक्सर हम गांव में देखते हैं, यहाँ तो गांव में की तरह नहीं है, वहाँ कुत्ते वगैरह हम पालते हैं, डॉगीज, तो उनको ऐसी खांसी होती है कभी कभी कि वो ठीक ही नहीं होती। एंटीबायोटिक इंजेक्शन लगा देते हैं, क्या क्या करते हैं, एंटी एलर्जी इंजेक्शन लगा देते हैं, तो फिर हम ये चीज़ देते हैं उनको फ़ायदा हो जाता है। ऐसे ही हकीम साहब के तजर्बे का फ़ायदा उठाने के लिए हमारे चैनल हकीम सुलेमान खान को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाना ना भूलें, ताकि हकीम साहब के घरेलू नुस्खों से ज़्यादा आप फ़ायदा उठा सकें।